हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मैं जा रहा हूँ आज छाल श्वेता मोटर। यहाँ मेरे बाइक का लास्ट सर्विसिंग है, 5वां सर्विसिंग। और मेरा जो चैन है बाइक का वो बहुत बज रहा है, पता नहीं क्यों। इसके बारे में चेक करते हैं क्या होता है क्या नहीं है। यहाँ चेन पॉकेट का हो सकता है, अगर मिलेगा तो लगवाएंगे, देखते हैं। तो इधर लेफ्ट में जो है ना, ये वृंदावन कॉलेज छाल जो है ना, वृंदावन कॉलेज छाल, ये वो लेफ्ट साइड में जो है ये वृंदावन कॉलेज छाल है। यहाँ आप लोग इंग्लिश में पीजी कर सकते हैं, जो पिछले साल से स्टार्ट हुआ है। पीजी कर सकते हैं, बीएससी और आर्ट्स मतलब बीए, ये एमए वगैरह भी है यहाँ। तो ये अब मैं आ गया श्वेता मोटर्स में। यहाँ नीचे मेरा बाइक रखाया हुआ है, ये देखो। यहाँ ये मेरा प्रॉब्लम आ गया है यहाँ की, ये चेन बज रहा है। जो बाइक चलाने में मज़ा नहीं आ रहा है, चेन बज रहा है। इसको देखते हैं क्यों, क्या कारण है क्या नहीं है। तो अपने बाइक में मैं ये चेन के लिए इस पर इसको मैं लगाऊंगा और चलाऊंगा जब तक इसका चैन पॉकेट नहीं आ जाता। फिर यहाँ चैन पॉकेट लगाना पड़ेगा इस, जो कि लगभग 3000 के अराउंड मिल जाएगा। काफ़ी खर्चा हो गया इस। और ये पुरानी बाइक्स आप लोग सेकेंड हैंड बाइक्स यहाँ से देख के ले जा सकते हैं। यहाँ से आप देख के लेके जा सकते हैं। तो यहाँ जब गाड़ी सर्विसिंग के लिए आओ तो यहाँ बैठने के लिए अपना जगह है, जो ग्राहक के लिए है। ये कुछ है, इसको पढ़ सकते हैं आप लोग। और ये भी है जो क्या होता है यहाँ सर्विसेज में फ़ायदे। ये मेरा वाइट कलर का बाइक यहाँ खड़ा हुआ है, जो अभी सर्विसिंग नहीं हुआ है, सर्विसिंग होगा। ये देखो मेरे बाइक से इतनी ऑयल निकले हैं, जो सर्विसिंग ज़रूरत नहीं था, फिर भी मैं आ गया था। कम किलोमीटर में ही सर्विसिंग करवा दे रहा हूँ। और देखिए ग्लैमर जो एक्सटेट का आया हुआ है, यहाँ खड़ा हुआ है। अभी यहाँ बाइक्स बहुत कम है। दीपावली में यहाँ पूरा भर जाएगा। देखते हैं करिश्मा आता है कि नहीं यहाँ। अब देखो जैसे भूख लग गया मेरे को, तो यहाँ सामने में एक चाट था, चाट और गुपचुप का, निषाद ऐसा कुछ था नाम। बहुत अच्छा चाट बनाया था गाइस, बहुत मज़ा आया खाने में। आप लोग कभी आए छाल में तो ये निषाद चाट भंडार है, वहाँ खाएँ, उसमें खाएँ, मस्त बनाते। तो इस चटपटे चाट के साथ गाइस मैं आप लोग को बाय बोलता हूँ इस वीडियो में। कभी वीडियो डालता हूँ गाइस, देख लिया करो। थैंक यू।